debate. Next debate, ladies and gentlemen, on this trending edition tonight. I thank you all. And now with reports of the Wakf Board laying claim to temples here, land here, and everywhere. And ladies and gentlemen, there is a counter movement which is gaining momentum. If you haven't heard of it, it is the Sanatan Board movement led by some of the most respected and followed Hindu seers of the country. From the adulteration of the Tirupati Prasadam, Wakf claim on the temples, and the attack on devotees visiting a Hindu shrine in Canada, the Sanatan Dharma seems under attack. The recent incidents targeting places of Hindu worship have led to growing calls for a Sanatan board. Adding to this chorus, prominent seer Devaki Nandan Thakur backed calls for a body to prevent assaults on Sanatan Dharma and symbols of Hindu pride. In a fiery address, the seer said, if there is a Wakf board, so should there be a body to insulate Sanatan Dharma from attacks. हमें भी सनातन बोर्ड का निर्माण चाहिए। होना तो यही चाहिए था कि आजादी के बाद 1947 में ही या 1954 में जब वक्फ बोर्ड बना उसी समय सनातन बोर्ड का गठन हो जाना चाहिए था, तभी ये कंट्री सेकुलर कंट्री मानी जाती। Demanding action in the Tirupati adulteration row, the seer also sought a Krishna Janmabhoomi on the lines of the Ram temple in Ayodhya. Reinforcing his call for a Sanatan board, Devaki Nandan sought parity in religious laws. Agar secular country hai to sabke liye saman adhikar hone chahiye. Agar maulvi ji ko aap 15,000 de rahe hain to mandir ke har pujari ko bhi 15,000 ki ghoshna aapki sarkar ko karni chahiye. अगर आप मदरसों के लिए स्पेशल ला रहे हैं कोई योजना, तो आपको गुरुकुलम के लिए भी योजना लानी चाहिए। इन्हीं सब बातों का ध्यान रखकर हम सनातन बोर्ड के निर्माण की मांग सरकार से करने आए हैं। At a time when symbols of Hindu pride face slander and attacks, can the Sanatan board be the savior? And ladies and gentlemen, Sanatan board versus Wakf board. My view, if there is a Wakf board, and those who have a Wakf board say Wakf board is required for Muslims, then and only then there should also be a Sanatan board. Sanatan board will take care of Hindu land, Hindu temples and Hindu rights. Mufti Zia is opening this debate with Dushyant Sridhar, and Ramesh Sabharwal and Sanju will come in right after that. Dushyant Sridhar ji, can you make your case to Mufti Manzoor Ziai? What is the problem with the Sanatan board? The idea seems to be a parity. If Muslims have this, Hindus must also have. It's parity. Like in this country, everybody is equal, is the guiding principle. Dushyant. Namaskaram Arnob, and namaskaram to all my fellow panelists. 2 weeks back, when Sri Pavan Kalyan had raised the same question about constituting a Sanatana Dharma board, and I was asked for an opinion. At that point in time, Arnob, I did say that right now we may not need it. In 2 weeks, I may have to change my mind, because when temple after temple, land after land, be it of the farmers or of a 1,500-year-old Shiva temple, is being staked claim to, then whom will the Hindus approach? See, it may seem a bit ironical that in a Hindu majority country, you constitute a board to protect the Hindus. It logically, it is untenable. But that should happen because it is in the very same country that you have a Wakf board where they don't claim just any other land. They claim the entire temple, which is 1,500 years old. So where will the Hindus go? And it was very much maybe a year and a half back that the current deputy chief minister of Tamil Nadu, on open stage at that point in time, I believe he was a minister of sports affairs, if I'm right. He says that Sanatana Dharma is like cholera, AIDS, and it has to be annihilated. Yeah. And we didn't have one vote condemning it. And rather, it seems like, you know, internally he has been elevated to the position of a deputy chief minister for making such great remarks. So in a state, especially like a state like Tamil Nadu, where 80% is Hindu population,
we don't have a single voice even raising, even condemning that speech. Forget any demonstration march or even saying something against him, not even condemning him. So if this is going to be the state of Hindus who follow the Sanatana Dharma, I'm sure, I don't know what will be the future for the Dharma if this is going to be the case. So honestly, to rest my case here, I would say that Sanatana Dharma board with very stringent principles, which have to be guarded legally, has to be the first priority of the government. And I would urge the central government to think on these lines. And in fact, I would tell Mufti Manzoor Ziai ji, dekhiye Mufti ji, जो भी मुसलमानों को चाहिए मुसलमान मांग करे, उसके लिए लड़े, अगर वक्फ बोर्ड उनको चाहिए तो उसका हक की बात कहे, सरकार डिसाइड करेगी, न्यायालय डिसाइड करेगी, है ना। मगर आप अपने हक के बारे में कह सकते हैं और लड़ सकते हैं, मगर आप दूसरों का हक छीन नहीं सकते। और आपको दूसरों के मामलों में टांग अड़ाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। पुराना माने बहुत सीधी तरह से बात करने वाला आदमी हूँ, सनातन धर्म के लोग क्या करें, कैसी बोर्ड बनाए, कैसे अपने विश्वास, अपने मंदिरों को सुरक्षित रखे, सेफ रखे, ये सनातनियों को और हिंदुओं को डिसाइड करने दीजिए। मुफ्ती मंजूर जियाई जी कौन होते हैं इस पर अपनी राय रखने के लिए? हम तो नहीं कह रहे कि आप कैसे मस्जिदों को मेंटेन करें, हम तो नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि इस देश में, भारत जैसे बड़े देश में लाखों मंदिर सरकार के अधीन है, एक भी मस्जिद नहीं है। वक्फ बोर्ड बन गई और चर्च सबसे बड़ी लैंड ओनर भी बन गई, मगर हिंदुओं के पास एक एकड़ जमीन अपनी कहने वाली नहीं है भारत देश में। मंदिरें अधीन है सरकार के अंडर, आप मेरी बात सुन लीजिए। ऑल द लैंड्स, laws and acts that lay down the relationship between the state and place of worship, be it the State Religious and Charitable Endowments Act or whatever other, allow the state to take over temples. They don't allow the state to take over mosque Anab, or a church. Anab, agar mujhe ijazat de kehne aur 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 Hindu temple jo administration hote hai, ijazat de raha hu, ab dekhiye kitni nainsafi Bharat ke Hinduon ke saath ho rahi hai। वक्फ बोर्ड के सब मेंबरों को मुसलमान होना पड़ता है। संजू वर्मा वक्फ बोर्ड की मेंबर नहीं हो सकती है, दुष्यंत श्रीधर नहीं हो सकते हैं, मगर कोई भी हिंदू टेंपल एडमिनिस्ट्रेशन में हिंदुओं का, सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं का होना जरूरी नहीं है। मुफ्ती जियाई भी हो सकते हैं, आप देख रहे हैं ना। सी, कंट्री हैज टू बी सेम फॉर ऑल और अनइक्वल फॉर ऑल। या तो सबको कहिए कोई भी इक्वल नहीं है, मगर ये मत कहिए भाई सेक्युलर देश है, मगर मंदिरों को सरकार के अधीन रखेंगे, मस्जिदों को नहीं, फिर कहेंगे सेक्युलरिज्म है। ये कैसी सेक्युलरिज्म है मुफ्ती जियाई जी? आप बोलिए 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 जियाई जी बोलिए। अर्णब पूरा देश देख रहा है और सुन रहा है इस चीज को, और अर्णब पूरी दुनिया में ये लोग जानते हैं और पहचानते हैं हिंदुस्तान के मुसलमान को कितने टॉलरेंट हैं, और हिंदुस्तान के मुसलमान हिंदू भाइयों की कितनी कदर करते हैं। हिंदुस्तान के मुसलमान सनातन धर्म के तमाम लोगों की इज्जत और कदर करते हुए ये बात दोहराना चाहते हैं कि हमें अपने अख्तियार में रहने दें, और आप अपने अख्तियार के एतबार से जितनी भी ट्रस्ट बनाना चाहते हैं, जितनी भी संस्थान बनाना चाहते हैं, जितने भी वक्त बनाना चाहते हैं, जितने भी बोर्ड बनाना चाहते हैं, आप बनाएं, लेकिन हमारे उन चीजों में हस्तक्षेप ना करें जो हमारे लिए गवर्नमेंट ने और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें दे रखे हैं, उसके साथ छेड़छाड़ ना करें। आप ये कह रहे हैं कि मंदिर अगर गवर्नमेंट के अंडर में है तो वक्फ बोर्ड किसके अंडर में आता है साहब? वक्फ बोर्ड भी तो गवर्नमेंट के अंडर में आता है। वक्फ बोर्ड के अंडर में आने वाले तमाम जमीनें, तमाम अखराजात, तमाम मदारिस, तमाम मसाजिद, तमाम दरगाहें, वो भी वक्फ बोर्ड गवर्नमेंट के अंडर में आते हैं, और उसके डिसाइड करने वाले गवर्नमेंट के लोग होते हैं, और गवर्नमेंट उसे अपॉइंट करती है, अपॉइंटेड लोग ही उसका काम को संभालते हैं। अब दूसरी अहम बात जो हमारे भाई साहब ये कह रहे हैं कि हमें अख्तियार नहीं है, तो भाई साहब आपको अख्तियार किसने नहीं दिया है? आप कॉन्स्टिट्यूशन से मांग कीजिए, सरकार हमारी सत्ता में है, आप उनके साथ, आप छोड़ दीजिए सनातन बोर्ड, बोर्ड बनाने की बात है, सनातन बोर्ड बने, मैं उसकी हिमायत करता हूँ राजनाथ के चैनल पर, और मैं कहता हूँ कि आप अपना बोर्ड बनाइए ना, आपको किसने रोका है? लेकिन आप ये कहें कि वक्फ बोर्ड के अंदर में हिंदू भाई को रखें और तिरुपति के बालाजी के मंदिर में मुसलमान भाई को ट्रस्टी बना दें, क्या ये पॉसिबल होगा? दान पेटी जो होती है वो हमारी, हमारे लिए है, आपकी आपके लिए है, आप उसका इस्तेमाल करें, और जो हमारा है हमें इस्तेमाल करने दें। इसमें कहां दिक्कत आई है? दिक्कत कहां है? यू आर नॉट, कैन आई प्लीज स्टेप इन नाउ, हर्ड हिज मोनोलॉग, आई नीड टू गिव अ रिबटल, थैंक यू। यू नो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जो मौलाना साहब ने कहा कि
आप अपना देखिए, हम अपना देखेंगे. प्रॉब्लम यह है, इफ यू लुक एट द वक्फ एक्ट ऑफ 1923, 1954, 1995 एंड 2013, ये सारे के सारे वक्फ एक्ट क्या कहते हैं. लेट मी टेल यू एंड योर ऑडियंस दैट देयर इज सेक्शन 3 ऑफ द वक्फ एक्ट ऑफ 1995 व्हिच सेज दैट इफ द वक्फ बोर्ड डिसाइड्स दैट अ सर्टेन प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू द वक्फ, देन नो क्वेश्चंस आस्क्ड. That property summarily will be given to the board. Appointed by the government. No questions asked. Now I did not hear you. Please shut up. Madam, board appointed by the government. Shut up. Board appointed by the government. Not by the individual. Okay, 1 minute. Temper down. Temper goes down slowly. ZIG, don't interrupt her. Don't interrupt her. ZIG, बोलने दीजिए. 1 minute. नहीं, बिल्कुल बोलने की इजाजत है, लेकिन वो मैंने आपको बड़े ध्यान से सुना. अभी बदतमीजी मत करिए, चुप रहिए. ओपन फाइट संजू वर्मा से बदतमीजी मत कीजिए. मौलाना मुफ्ती मंजूर जी आई ऑब्जेक्टिंग टू द लैंग्वेज. सेक्शन 14 ऑफ द वक्फ एक्ट ऑफ 1995 सेज इफ द वक्फ डिसाइड्स टू टेक अप अ प्रॉपर्टी, देयर इज नो रीजन फॉर द वक्फ बोर्ड टू इवन पे कॉम्पनसेशन टू द एंटिटीज फ्रॉम विच द वक्फ बोर्ड हैज समरीली टेकन अवे देयर प्रॉपर्टीज. मतलब मैं चाहूं तो मैं आपकी प्रॉपर्टी ले सकती हूँ वक्फ के तहत, और मैं ये भी चाहती हूँ कि आपको कोई कॉम्पनसेशन ना मिले, तो ये मेरी मर्जी. यू विल हैव नो रिकॉर्ड्स टू द लॉ. आपको पता नहीं है, आप कहता है आप जाकर के दोबारा से ट्राई कर ले अंडर द इंडियन ज्यूरिसप्रूडेंस. आपको मालूम नहीं है कि वक्फ बोर्ड किसने बनाया है? वक्फ बोर्ड अंडरटेकिंग बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, नॉट अंडरटेकिंग बाय मुफ्ती मंजूर जियाई. यू शुड बी द लास्ट पर्सन who should be sitting here and giving down to Hindus. You are claiming the Surat Municipal Corporation of Hyderabad. You are claiming a 2000-year-old temple on the banks of Kaveri. You are claiming large parts of the parliament building under Waqf. You are claiming large parts of the Indira Gandhi International Airport under Waqf. You are claiming large parts of Pune and Parbhani district under Waqf. You are claiming a Gurudwara in Yamunanagar in Haryana under Waqf. You are claiming the entire railway station at Haldwani in Uttarakhand under work. You are claiming मुफ्ती जियाई जी आपसे कुछ कहना चाहूंगा मैं, क्योंकि आपके उदाहरण को आगे ले जाते हुए, आपके उदाहरण आपने जो दी उसको आगे ले जाते हुए, मैं आज बड़ी विनम्रता से कहना चाहता हूं. आई वॉन्ट टू से विद अटमोस्ट ह्यूमिलिटी दैट व्हाट द आर्ग्यूमेंट दैट इज बीन मेड बाय मुफ्ती मंजूर जियाई रिगार्डिंग द वक्फ बोर्ड इज हमें हमारा चलाने दीजिए, यानी कि हमारे इतिहास और हमारी संस्थाएं. मेरी बात सुन लीजिए. आई पुट माई आर्ग्यूमेंट्स इन अ डिफरेंट वे देन योर संजू. आई एम जस्ट सेइंग समथिंग. व्हाट ही इज सेइंग इज व्हाट इज टू डू विद आवर कल्चर, आवर हिस्ट्री, आवर बैकग्राउंड एंड आवर बिलीफ, हमारी आस्था, हमारे संस्कार. एक मिनट फॉर गॉड्स सेक, एक मिनट नाउ. आप प्लीज इंटरप्ट ना करें. जीआईजी आज कह रहे हैं, जीआईजी कह रहे हैं शांत, डबल शांत, ट्रिपल शांत, एब्सोल्यूट शांत. जीआईजी कह रहे हैं विदाउट एको और अ बैकग्राउंड वॉइस, आई वांट टू से जीआईजी कह रहे हैं हमारे संस्था, हमारी आस्था को देखते हुए जो भी जमीन हमारी है हमारी रहेगी और वक्फ बोर्ड के अधीन रहेगी. तो फिर दुष्यंत श्रीधर भी कहेंगे कि हमारी आस्था, हमारे संस्कार, हमारे इतिहास को देखते हुए देविकी नंदन भगवान श्री कृष्ण की जहां पे जन्मभूमि है, जरा वो भी हमें दे दीजिए. उस पर इतनी लड़ाई क्यों? सनातन बोर्ड को दे दीजिए. सनातन बोर्ड को कृष्ण जनस्थान मथुरा में नहीं मिलेगी तो कहां मिलेगी? आपने कहा हमारी तो कृष्ण जन्मभूमि किसकी हुई? हमारा मुल्क जहाँ. अरे क्या बात कर रहे हैं?
वासुदेव पुत्र देवकी नंदन भगवान श्री कृष्ण की जहां जन्म हुई, आप क्या बात कर रहे हैं? आप दे दीजिए, आप दे दीजिए, फिर बताइए। अभी मैंने कुछ कहा, आप गुस्सा हो जाएंगे। आप इस बात को समझने की कोशिश करें कि जो समझ चुका है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, वो हमारा मुल्क है, हमारे मुल्क का बनाया हुआ संविधान है। मैंने आप उत्तेजित हो रहे हैं। वन मिनट, व्हाट डिड आई से लेडीज एंड जेंटलमैन, दुष्यंत श्रीधर, व्हाट डिड आई से? आई सेड व्हाट इज योर्स इज योर्स, व्हाट इज योर हिस्ट्री इज योर हिस्ट्री, बट व्हाट इज आवर हिस्ट्री इज आवर हिस्ट्री, एंड द हिंदूज देयरफॉर हैव अ राइट टू बिल्ड अ कृष्ण जन्मभूमि एट द वेरी प्लेस वेयर द सन ऑफ वासुदेव एंड देवकी वॉज बोर्न। सिंपल, क्या बुरा कहा मैंने? नहीं नहीं, बुरा कुछ नहीं कहा मैंने, कौन सा बुरा कह दिया? मेरी बात क्यों चुप गई? मैं तो आई प्राउड ऑफ हिस्ट्री आपको, क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। दुष्यंत इज ऑन द डिबेट, दुष्यंत दुष्यंत अपने संविधान की बात, दुष्यंत दुष्यंत इज ऑन द डिबेट, दुष्यंत श्रीधर इज ऑन द डिबेट विद दुष्यंत श्रीधर टेकिंग ऑन मुफ्ती ज़िया ऑन अ 50-50 टुनाइट। दुष्यंत Arnab, with due respects to my panelist, I heard him patiently. I didn't interrupt him. See, when you raise the question about Krishna Janmabhoomi, the key words in his argument was, there is a constitution of India which is guiding us. Now, if the goalpost has changed to constitution of India, does he respect the directive principle that says that there should be uniform civil code? It's the same constitution that talks about it. Now, again, the goalpost will change. See, you cannot keep changing the goalpost. You cannot keep shifting. You made a valid point, just not for Mathura. I will add another point. What about Kashi? What about the Vishwanath Mandir, which was earlier stationed there? And what about the other places of worship, which Hindus have been worshipping from the Gupta period and the Maurya period? So will that also come under the same question of, okay, what is yours, what is mine? So, you know, you cannot keep shifting the goalpost. Yeah. नहीं, now goal I would request you कोई बात नहीं, आप मुझे सुनने की कोशिश करें। वो ही संविधान, जिस संविधान ने हमें अख्तियार दिए रखे हैं, वो वॉशिंग एक्ट के तहत में आप खत्म कर दीजिए ना साहब। हम तो कहते हैं आप खत्म कर लीजिए, अपने एतबार से जो करना चाहते हैं करिए, अख्तियार तो आपके पास है ना, मेजोरिटी तो आपके पास है ना। कौन कहता है कि आप उसे तब्दील ना करिए? तब्दील कर दीजिए ना, हम कौन सा कुछ कर सकते हैं आपके लिए? हम तो सिर्फ ये दुआ करते हैं कि अपने मुल्क के अंदर। अरे हम तो यही कह रहे हैं आपको कि अलाउद्दीन खिलजी की मैच्योरिटी नहीं थी, मोहम्मद बिन तुगलक की मैच्योरिटी नहीं थी, और औरंगजेब की मैच्योरिटी नहीं थी, मोहम्मद गोरी की मैच्योरिटी नहीं थी, गजनी की मैच्योरिटी नहीं थी, मोहम्मद बिन कासिम की मैच्योरिटी नहीं थी, खिलजी की मैच्योरिटी नहीं थी, नहीं आए थे मुल्क में। हो गई मैच्योरिटी की बात आप कर रहे हैं? अरे हिंदू बहुत मैच्योर है, बहुत मैच्योर है, बिल्कुल हमारा हिंदू बहुत मच्योर है, इसलिए 134 साल तक। और ये सवाल है दैट फॉर 134 इयर्स दे फॉट अ लीगल बैटल फॉर द अयोध्या फॉर द राम टेंपल 134 इयर्स इवन दो द कांग्रेस अपोज्ड इट। रमेश सबरवाल, बस टीवी डिबेट पर आकर ज्ञान देना है ऑन कॉन्स्टिट्यूशन एंड सेक्युलरिज्म। नो नो, वी नेवर अपोज्ड इट। व्हाई यू आर सीखने की जरूरत है? इन्वॉल्विंग पॉलिटिक्स, रिलीजन इनटू पॉलिटिक्स। लेडीज एंड जेंटलमैन, सीखने में कोई बुराई थोड़ी है मैडम, सीखने में कोई बुराई थोड़ी है, सीख लीजिए दोबारा से, सीख लीजिए, पूछ लीजिए ना थोड़ा, चीखना। अरे ज्ञान लेके बैठा करिए जरा सा, आपका हक है, कोर्ट किसके अधीन में आता है जरा मालूम करके बताइए। हम संविधान में विश्वास करते हैं मैडम, हम लोकतंत्र में विश्वास करते हैं। सीख लीजिए, अभी सीखने का वक्त है आपके। लेडीज एंड जेंटलमैन, मैडम सीखिए, थोड़ा सीख लीजिए, अभी मैच्योर होने में आपको टाइम लगेगा। भाषण देना है आपको। जो भी आपके साथ डिसएग्री करे वो मैच्योर नहीं है, जो भी आपके साथ डिसएग्री करे वो मैच्योर नहीं है, और आप मैच्योर हैं, आप मैच्योर हैं, आप बड़े मच्योर है भाई साहब। हाँ नहीं, मैं आपको कह रहा हूँ, आपको कह रहा हूँ, आपको कह रहा हूँ, अगर नहीं आपको कह रहा हूँ, आप बोलिए गजनी मच्योर थे जिन्होंने सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण किया और तोड़ने की कोशिश की, गजनी बड़े मच्योर थे।
मोहम्मद गौरी मैच्योर थे, मैच्योर थे क्या भारत को इस्लामिक देश बनाएंगे, मैच्योर थे हमारे हम कहते हाँ। और नालंदा को नालंदा पर प्रहार करके हमारे हमारे पुराने ग्रंथों को जलाने की कोशिश जिस खिलजी ने की और जिसकी बात से आप हाँ में हाँ मिलाते हैं, वो बड़े मैच्योर थे। तफरीक डालने वाले, गुजरात के हर मंदिर को तोड़ने वाले अलाउद्दीन खिलजी बड़े मैच्योर थे। हमारे मुल्क के बादशाहों को जो पूरे दक्षिण भारत में कितने तम मंदिर तोड़े मोहम्मद बिन तुगलक ने, वो क्या बड़े मैच्योर थे? काशी विश्वनाथ पर प्रहार करने वाले औरंगजेब क्या बड़े मैच्योर थे? बताइए मुझे, बोलिए। मथुरा पर आक्रमण करने वाले औरंगजेब मैच्योर थे? और कुतुबुद्दीन ऐबक जिसकी जिनकी प्रशंसा करते बड़े मैच्योर थे? मच्छोर थे, बोलिए मच्छोर थे क्या? क्या मच्छोर थे वो? मच्छोर थे। अरे अरे, जिन्होंने हिंदुओं को कहा जीवित रहना है तो जजिया टैक्स दीजिए, बड़े मच्छोर थे? नहीं नहीं नहीं, हम तो कहते हैं वल्लभ भाई पटेल। जिन्होंने कहा दिवाली होली नहीं होगी, कोई सनातनी दिवाली होली नहीं मनाएगा, वो बड़े मच्छोर थे? महाराष्ट्र में देवेंद्र जी मच्छोर है। And ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, on the debate in Maharashtra tonight, the election.